والآخرة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين صدق الله مولانا العظيم دروش شریف کی تلاوت فرمائیں قابل سبتازی حضرات علماء کرام معززین علاقہ عارف والا میں آج یہ خوبصورت تقریب اس وقت اپنے اختتام کے قریب ہے. میں شکر گزار ہوں محترم مولانا قاری محمد آصف صاحب اور ان کی پوری ٹیم کا اور حضرت قاری محمد شفیق صاحب کا جنہوں نے آج آپ سے ملاقات اور گفتگو کا موقع بخشا. اللہ رب العزت میری حاضری اور آپ کی تشریف آوری قبول فرمائے. کثیر تعداد میں آپ تشریف لائے ہیں. میرے سامنے تو زیادہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے دور دور تشریف فرما ہیں. اب پروگرام بالکل اختتام پر ہے. اختتام میں میں بڑوں کو یہاں اپنے قریب بلانے سے بھی رہا نہیں کہہ سکتا, کیونکہ وہ انتظار فرما رہے ہوں گے کب دعا ہو اور دیگوں کے ڈھکن کھل جائیں. کیا خیال ہے آپ کا؟ تو اگر میں قریب بلاؤں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس مولوی کا کوئی لمبا چوڑا پروگرام ہے بیان کرنے کا, ایسا نہ ہو کہیں چاول ٹھنڈے ہو جائیں. میں انہی بچوں کو سامنے بٹھا کر ہی گزارا کرتا ہوں. بہرحال آپ کی آواز مجھ تک نہ پہنچی تو آپ کی مسکراہٹ تو آ جائے گی انشاءاللہ. سٹیج پر علاقہ کی ممتاز علمی شخصیت حضرت اقدس حضرت معین الدین بٹو دامت فیوزہم اور ان کے علاوہ دیگر کثیر تعداد میں علماء کرام معززین تشریف فرما ہیں. میں ان کی دعاؤں کا سہارا لے کر ہی بڑے مختصر سے وقت میں مختصر سی گفتگو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا انشاءاللہ. ربیع الاول کے مہینے میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت میلاد پیدائش کے حوالے سے ہر مکتبہ فکر اپنے ذوق عقیدت کے مطابق پروگرام کا انعقاد کرتا ہے, جنہیں کرنا بھی چاہیے اور یہ پروگرامات ہونے بھی چاہیے. اسی سلسلے کی یہ آج کی کڑی ہے. میں ولادت مصطفیٰ بیان کروں تو بات بہت لمبی ہو جائے گی, انہیں صرف اس لفظ میں سمیٹ کر سیرت النبی کی جانب آنا چاہوں گا. ولادت کو بس اس لمحے میں سمیٹنا چاہتا ہوں کہ وہ صبح ربیع کی سحر کا اجالا. وہ صبح ربیع کی سحر کا اجالا, وہ جس کو بہاروں نے صدیوں میں پالا. سبحان اللہ,
जिसे हक ने खुद आप सांचे में ढाला, वो जिसने अंधेरों से हमको निकाला, वो बरकत का परतो वो रहमत का छाला, वो आदम तो ईसा सभी का हवाला, फलक चांद सूरज सितारे गवाह हैं, जमीन के हसीन सब नजारे गवाह हैं, वो आया है जिसने जहां को संभाला, हुसन की नजाकत उमंगों की माला, वो हर नूरी बशरी से बेहतर और बाला, जो समझे तो कोई उसे होश वाला, वो हर मोजज़े में नबियों से आला, वो तकवी में आसन में सबसे निराला, वो आदम ने अपनी निगाहों में देखा, वो तखलीक कुदरत की बाहों में देखा, वो इज्जत में अव्वल, वो अजमत में अव्वल, वो शौकत में अव्वल, वो रिफत में अव्वल, वो इफ्फत में अव्वल, वो इस्मत में अव्वल, वो चाहत में अव्वल, वो कुदरत में अव्वल, वो यूसुफ से पहले, वो साले से पहले, वो यहिया से पहले, वो तौहीद रब की सुनाने है आया, वो उम्मत को सीने लगाने है आया, वो आबाद करने जहान आ गया है, वो सबकी खुशी का सामान आ गया है, कौन आया, वो किसरा के किंगरे गिरे जा रहे हैं, यहूदी भी देखो मरे जा रहे हैं, मसीही भी मातम करे जा रहे हैं, जमाले मौला कमाले ताला, निगाहों की जन्नत नबुव्वत का ताला, वो मकसूद कोनो मकान आ गया है, हीरा से वो सूए फारान आ गया है, रिवायत बताने आसान आ गया है, खुदा का जमी पर बयान आ गया है, वो सारे का सारा कुरान आ गया है। सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको खुश रखे। आमीन या रब्बिल आलमीन। मेरी नजर पहले की निस्बत कुछ कमजोर तो हुई है, लेकिन इतनी भी कमजोर नहीं हुई कि मैं कुर्सियों पे बैठे हुए चेहरे, खूबसूरत चेहरे उनका दीदार न कर सकूं। माशाल्लाह जी, दरमियान वालों ने बड़ी मोहब्बत से कहा सुभान अल्लाह, और इन आबाब ने सोचा कि हम तो कुर्सी पे बैठे हैं, हालांकि कुर्सी ने आज तक किसी से वफा नहीं की। मजीद एक घंटे के बाद आपके पास कुर्सी नहीं होगी, लेकिन ये जो सुभान अल्लाह आप कहेंगे ये आपके दामन में रहेगी। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। और स्टेज पे एक ये भी चीज होती है कि बंदा कम से कम कुछ देख लेता है कि आप शफकत फरमा रहे हैं या कहीं मसरूफ हैं, तो ये नशिस्त बड़ी आगे रखी गई है और हजरात बड़े दूर बैठे हुए हैं, मैं वो भी कोशिश नहीं कर सकता, मैं अब बच्चों पे ही गुजारा करूंगा। इरादा था मेरा कुछ सुनाने का, लेकिन मेरा ख्याल है आपका इरादा नहीं बन रहा। बरकरार रहे ना अगर आधा घंटा तो फिर मैं कुछ सुनाने की इंशाल्लाह, वरना हाजिरी तो हो गई है और हाजिरी ही मकसूद थी, गैर हाजिरी नहीं हुई, अल्लाह ने किया वादा वफा हो गया तो वो काफ़ी है, आना ही मकसद था कि मैं पहुंच गया हूँ। आप भी तशरीफ, ये प्रोग्राम कोई आसानी से नहीं हुआ करते, मुझे अच्छी तरह से याद है कारी शफीक साहब ने गालिबन कम से कम मेरे ख्याल में कुछ चार माह पहले मुझे हुक्म दिया होगा आज की तारीख से, माशाल्लाह माशाल्लाह, तो इसका मतलब है इतने अरसे से वो इसकी मेहनत में मुसलसल काम कर रहे थे। फिर आप हजरात जो तशरीफ लाए तो आपने अपना काम भी छोड़ा, आराम भी छोड़ा जी, बल्कि एक अल्लाहु अकबर मुस्तफा जिंदाबाद, मुस्तफा जिंदाबाद, मुस्तफा जिंदाबाद, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। अच्छा हजरत ने पता क्या किया कि पूरी मेरी तकरीर किनारे इकट्ठे लगा दिया लगा सही बात तो वजह मैं एक जुमला अर्ज करूं आपकी खिदमत में कि जो स्टेज पे बयान करने के लिए आता है गुफ्तगू के लिए, बयान के लिए, खिताब के लिए, या कलाम पढ़ने के लिए, या नात के लिए, उनकी तो मजबूरी है कि वादा किया हुआ है, इश्तिहार छप गए हैं, टाइम दिया है, वक्त तय है, आना ही आना है। काबिले रश्क तो आप लोग हैं, आपका न किसी से वादा था न कोई मजबूरी थी, आप खालिसतन हुजूर से मोहब्बत की वजह से, सुभान अल्लाह,
अगर थोड़ा सा महसूस फरमाए तो मैंने आपकी तारीफ। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, समझ तो गए अभी मैं कहां। विलादत मुस्तफा, माशाल्लाह माशाल्लाह, हुजूर की विलादत, प्यारे आका का मिलाद, हुजूर की आमद, माशाल्लाह माशाल्लाह। हुजूर पैदा हुए, विलादत हुई सैयदा आमिना के आंगन में। वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब्दुल्लाह के घर मक्का में हुजूर तशरीफ लाए। मैं एक अपने जोक में एक जुमला बोल के उस बात आगे लिए जा रहा हूँ। सैयदा आमिना देखती है, मुस्कराती है, अल्लाह ने इतना हसी बेटा दिया, अल्लाह ने इतना प्यारा बेटा अता फरमाया। अपने जोक में एक जुमला आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ। फिर रोने लगती है। आमिना रोती क्यों हो? आमिना कहती है अल्लाह ने इतना हसी बेटा दिया, चांद भी शर्मा रहा है। तो आमिना रोती क्यों है? अल्लाह ने इतना हसी बेटा दिया, आंगन में हर तरफ खुशबुएं फैल गई हैं। आमिना फिर रोती क्यों है? आमिना कहती है काश आज इसका बाबा होता, काश आज अब्दुल्ला होते, काश इसका अब्बा होता। अब ये जुमला उन्हें ज्यादा अच्छे तरीके से समझ आएगा जो अपने बिरादरी में, अपने मुआशरे में, अपने मोहल्ले में, अपनी बस्ती में निगाह दौड़ाएं तो किसी ऐसी औरत के यहाँ औलाद हो जिसका खामन गुजर चुका हो तो क्या माहौल बनता है, क्या कैफियत बनती है। आमिना फरमाती है काश आज अब्दुल्ला होते, काश इसका अब्बा होता, काश इसका बाबा होता। आमिना फिर क्या होता? आमिना कहती है अब्दुल्ला होते, बाबा होता इसका, खिलौने लेके आता, बाप अपने बच्चों के लिए खिलौने लाता है। अल्लाह अर्शों से आवाज देते हैं आमिना परेशान न हो, अलम यजिद का यतीमन फआबा, अलम यजिद का यतीमा। आमिना तू यहाँ तक देखती है ना, तेरा बेटा है। आमिना तू यहाँ तक देखती है ना, यतीम है। आमिना तू यहाँ तक देखती है ना, अब्बा दुनिया से गुजर गया। आमिना तू यहाँ तक देखती है ना, तेरी नजर यहाँ तक है, अब्दुल्ला दुनिया में नहीं रहे। लेकिन आमिना आगे भी तो देख, इस बच्चे का एक तेरे साथ ताल्लुक है, इस बच्चे का एक मेरे साथ ताल्लुक है। आमिना फआबा फआबा फआबा, आमिना इस बच्चे की एक तेरे साथ निस्बत है, इस बच्चे की एक मेरे साथ निस्बत है। आमिना इसे मैंने अपना महबूब बनाया है, आमिना इसे मैंने अपना हबीब बनाया है, आमिना इसे मैंने सयाह लामका बनाना है, आमिना इसे मैंने मकसूद कायनात बनाया है, मरकज कायनात बनाया है, हादी कायनात बनाया है, रूह कायनात बनाया है, तबीब कायनात बनाया है, उसने कायनात बनाया है, रौनक कायनात बनाया है, बहारे कायनात बनाया है, फुखरे मौजूदात बनाया है, जमील हसनात बनाया है। आमिना अब्दुल्ला होते, खिलौने लाते पत्थर के, खिलौने लाते लोहे के, खिलौने लाते मिट्टी के, खिलौने लाते लकड़ी के। आमिना ये मेरा महबूब है, इसे खेलने के काबिल तो हो लेने दे। जब ये खेलने के काबिल हो जाएगा, ये उंगली का इशारा करेगा, मैं चांद तारों को खिलौना बनाऊंगा। आमिना रोती क्यों हो? आमिना परेशान क्यों होती हो? आमिना कहती है काश अब्दुल्ला होते, फिर क्या होता? शहर को लेके जाते, बाप अपने बच्चों को शहर को लेके जाते थे। अल्लाह आवाज देती है आमिना फआबा फआबा, इसकी एक मेरे साथ भी तो निस्बत है ना, इसका एक मेरे साथ भी ताल्लुक है ना। अल्लाह अल्लाह फरमाते इसे मैंने अपना महबूब बनाया है, इसे मैंने अपना हबीब बनाया है। आमिना अब्दुल्ला होते, इसका अब्बा होता, इसका बाबा होता, शहर को लेके जाता अरब की किसी पहाड़ी पर, शहर को लेके जाता मक्का की किसी वादी में, शहर को लेके जाता अरब के किसी बाजार में। आमिना ये मेरा महबूब है, इसे शहर के काबिल तो हो लेने दे। जब ये शहर के काबिल हो जाएगा, मैं उंगली पकड़ के अरशों की सैर करा। मैंने बेकरे दिल रुबा बन के आया, रूह अरशो समा बन के आया, सब रसूले खुदा बन के आए, वो हबीबे खुदा बन के आया। सैयदा आमिना का दुलारा, हलीमा की आंखों का तारा, शिकस्ता दिलों का सहारा, बेबसों की दुआ बन के आया। दस्त कुदरत ने ऐसा सजाया, उसने तखलीक को रश्क आया, जिसका रुतबा किसी ने न पाया, वो खुदा की रजा बन के आया। ताजदारों ने दी है सलामी, बादशाहों ने की है गुलामी, बेमिसल इसमें गिरामी, मुस्तफा मुज्तबा बन के आया। वफा बन कर, सखा बन कर, करम बन कर, अता बन कर, खुदा का फैज से हकीकत की अदा बनकर, निशाने बे निशा बनकर, रसूलुल्लाह आए हुस्न मुतलक की अदा बनकर। नहीं
सुनाते रहे पूरी रात सुनाते रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको सलामत रखे। आमीन या रब्बिल आलमीन। प्यारे आका की हुजूर तशरीफ लाए। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। अब बड़ी मोहब्बत से मेरा जुमला सुनिएगा। मैं इतने भरे मजमे में और बड़ी जिम्मेदारी के साथ वो जुमला बोलने लगा हूं। और अगर आप किसी भी ऐसी धुंधली हुई नजर से हटकर साफ नजर से और बड़े दिल की खिड़की से मेरा वो एक लफ्ज सिर्फ सुने तो मैं अपने रब पर यकीन रखते हुए कहने लगा हूं कि आपका के दिलों की तार को वो एक लफ्ज छेड़ देगा इंशाल्लाह। वो एक ही लफ्ज आपके दिलों की तार को छेड़ेगा। लेकिन जब दिल की तार छिड़ जाए तो उस दिल की धड़कन को लब पे लेके आइएगा। नहीं बनना इंशाल्लाह। बुखल हर मामले में अच्छा नहीं लगता। सुभान सुभान अल्लाह। रमजान का महीना आता है उसके अंदर एक पैगाम है। बच्चों मुझे देखिए हमारा आप लोग तो ताखिर से आते हैं यही आके प्रोग्राम से जाते हैं इंशाल्लाह। रमजान का महीना उसके अंदर एक पैगाम है। मुहर्रम का महीना आता है उसके अंदर एक पैगाम है। ज़िलहिज्जा का महीना उसके अंदर एक पैगाम है। रजब का महीना उसके अंदर एक पैगाम है। रबीउल अव्वल के महीने में भी एक पैगाम है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मैं हर महीने के पैगाम को एक एक लफ्जों में भी गिनना चाहूं तो वो बड़ी लंबी बात हो जाएगी। मुहर्रम अपने दामन में एक पैगाम रखता है। ज़िलहिज्जा का महीना अपने दामन में एक पैगाम लेके आता है। मुहर्रम का महीना रमजान का महीना रजब का महीना उनके अंदर पैगाम है। रबीउल अव्वल के महीने में एक पैगाम है। अब जिस तक वो लफ्ज पहुंचे सब तक पहुंचेगा इंशाल्लाह। तो इस बात पे बखील मत बनिएगा ताकि मुझे पता चले मैंने कितने मिनट मजीद आपकी समा खराशी करनी है। इस अंदाज से उस लफ्ज पे फीडबैक दीजिएगा मुझे। रबीउल अव्वल ये बताने आता है कि तुम लावारिस नहीं हो। सुभान अल्लाह तुम लावारिस नहीं हो। जो बच्चा लावारिस हो ना उसे कोई पूछने वाला नहीं होता तू रात 2 बजे क्यों आया 3 बजे घर क्यों आया 4 बजे क्यों आया। वो जितने बजे मर्जी है आया। और जिसका वारिस घर मौजूद है वो पूछता है बेटा किधर था किसके साथ था क्यों था किस लिए था। ये अब्बा जो आपके घर में है यहां पे इतना बड़ा इज्तिमा है सफेद रीछ भी बैठे हैं नौजवान भी बैठे हैं बल्कि उर्फ़े आम में यूं मौजू के मुताबिक के साथ यूं कह देता हूं वारिस भी बैठे हैं और जिनके वारिस हैं वो बच्चे भी बैठे हुए हैं। क्या बात। ये अब्बा पूछता है बेटे से बेटा किधर था। और नौजवानों आप समझते होंगे कि अबे ने दवाइयां खा ली हैं गुनूदगी आ गई है बाहर सख्त धुंध है सर्दी है अब्बे ने रजाई ऊपर ओढ़ लिया है लिहाफ ऊपर ओढ़ लिया है अब मैं जितने बजे मर्जी आ जाऊं अब बस हो गया होगा। अब्बा नहीं सोता। मैं कहां बैठ के बातें कर रहा हूं माशाल्लाह हवाओं में बातें कर रहा हूं। अब्बा नहीं सोता सख्त धुंध में सर्दी में दवाइयां खाकर वो लिहाफ ऊपर ओढ़ भी ले कंबल ऊपर ओढ़ भी ले फिर भी तसव्वुराती निगाहें दरवाजे की जानिब उसकी रहती है कि अभी आता है ना तो पूछता हूँ किधर था। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अबे बैठे हैं वो तो ताईद कर दिया सुभान अल्लाह।
मुझे दाएं बाएं वाले खड़े हजरात अगर इजाजत दें तो मैं इन्हें कुछ सुनाऊं, जब उन्होंने अपनी बातें करनी तो मेरी तो बड़ी हसास तबीयत है, मैं तो बात नहीं कर सकूंगा। आप मुझे सुन रहे हैं? इंशाअल्लाह जी। वो अप्पा जो वारिस है वो नहीं सोता, ये कब से वारिस है? चंद साल पहले वारिस बना। चंद साल पहले इसे पता भी नहीं था कि तूने इसके आंगन में आना है। वाह सुभान अल्लाह। और अगले चंद साल के बाद ये वारिस नहीं होगा। वाह सुभान अल्लाह। और हशर के रोज तो इसने तुझे देखना भी नहीं। वाह मजा तो तब है मेरे जुमले पे पहले पहुंचो। अशर के रोज को इस अब्बे ने तुझे देखना भी नहीं। बेटे ने अब्बे को नहीं देखना, अब्बे ने बेटे को नहीं देखना। यहाँ मोहब्बत की बड़ी बातें हैं, यहाँ मोहब्बत की बड़ी पींगे हैं, यहाँ बारिश होने के बड़े दावे हैं, इसके बावजूद अशर के रोज अब्बे ने नहीं देखना बेटे को, बेटे ने नहीं मिलना अब्बे को, उसने पहचानना भी नहीं। ना अब्बे ने पहचानना है ना बेटे ने पहचानना है। चंद साल पहले बारिश बना, अगले चंद साल के बाद बारिश नहीं होगा। मेरे आका उस वक्त भी बारिश थे जब तू नहीं आया था, और कयामत तक के दिन डाल के बारिश। माशाल्लाह माशाल्लाह। जिंदाबाद मुस्तफा, जिंदाबाद मुस्तफा, जिंदाबाद सहाबा, जिंदाबाद अहले बैत, जिंदाबाद अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। जज़ाकअल्लाह। आपकी नजर सिर्फ मेरी जानिब रहे ना दाएं बाएं ना हो, आप इंशाल्लाह कहीं नहीं जाएंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं अपनी बात सुना दूंगा। ये अब्बा वारिस है, मेरी बात सुन रहे हो? जी जी। ये अब्बा वारिस है और ये पूछता है, पूछे बिना नहीं रह सकता कि बेटा कहाँ था, किधर था, किसके साथ था। हुजूर वारिस है ना? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हुजूर वारिस है ना? बेशक। तो काजी का जुमला बड़ी मोहब्बत से सुन लीजिए, हुजूर ने पूछना है किधर थे, किसके साथ थे, क्यों थे, किस लिए थे, किस बुनियाद पर थे, किस बेस पर खड़े रहे, कहां थे। ये अब्बा बाप बेटे की बात आ गई है, बस इसी को किनारे लगाऊंगा इंशाल्लाह। ये अब्बा जो बारिश है ना, ये एक जुमला कहा करता है बेटे से। ये कहता है बेटा तू मेरे पास बैठता ही नहीं, तू मेरी बात सुनता ही नहीं, तू मेरे पास बैठना गवारा नहीं करता, हालांकि क्या कुछ है जो मैं तेरे लिए नहीं करता। माशाल्लाह ये सुभान अल्लाह, क्या कुछ है जो तेरे लिए मैं नहीं लाता। मेरी तो इतनी जिंदगी रह गई है, मेरी पेंशन काफी है, मैं अपनी जो मेहनत कर रहा हूँ तेरे लिए तो कर रहा हूँ। वाह सुभान अल्लाह जी। हाँ मुझे तो जो दुकान से किराया आ रहा है वही काफी है, मैं अब भी नसीहत देखता हूँ ना बीमारी देखता हूँ ना दिन देखता हूँ ना रात देखता हूँ, तेरे लिए तो कर रहा हूँ। मेरे लिए तो खेती बाड़ी की आमदन काफी है, मैं अब भी जो कर रहा हूँ मेहनत तेरे लिए तो कर रहा हूँ। मुझे तो जो जमा पूंजी है वही काफी है, मैं जो अब भी कर रहा हूँ तेरे लिए तो कर रहा हूँ। तू मुझे देखता ही नहीं, तू मेरी सुनता ही नहीं, तू मेरे करीब आता ही नहीं। हुजूर फरमाते हैं तवज्जो हारी वाला वालों, मुझे आपके शौक का इल्म नहीं, लेकिन जब ये जुमला रब ने काजी को दिया था मैंने बड़ी मुश्किल से अपने आप को संभाला था, वो जुमला आपके हवाले कर रहा हूँ, तादीस की नेमत के तौर पर सुनाने लगा हूँ। जब रब ने मुझे ये जुमला अदा किया था मैंने खुद को बड़ी मेहनत से संभाला था, बड़ी कोशिश से संभाला था। अब्बा कहता है बेटा मुझे तो जमा पूंजी काफी है, मेरा तो रेंट काफी है, मेरी तो पेंशन काफी है, मुझे तो खेती बाड़ी से जो आ रहा है वो काफी है, मैं अब भी जो मेहनत कर रहा हूँ तेरे लिए कर रहा हूँ, तू मेरी सुनता ही नहीं, तू मेरे पास आता ही नहीं। हुजूर फरमाते हैं उम्मतियों मैं तो मासूम हूँ, मैं तो उसका हबीब हूँ, मैं तो उसका महबूब हूँ, मैं तो नबियों का इमाम हूँ, तुम मेरी सुनते तक नहीं। सोचो तो सही मैं सारी रात मुसल्ले पे क्यों खड़ा हूँ। सुभान अल्लाह।
माशाल्लाह जजाक अल्लाह जी काजी साहब क्या कमाल कर दिया मेरे कौन सोच गए हैं सारी रात मुसल्ले पे खड़े रहे कमाल कर दिया काजी साहब मेरे कौन पे भरम आ गया जी मारा मैं तो मासूम हूं पेशावर से आया हूं पेशावर से मैं तो मेरे पल्ले तो गुनाह ही नहीं बेशक मैं तो नबियों का इमाम हूँ बेशक मैं तो उसका हबीब हूँ मैं तो उसका महबूब हूँ सोचो तो तुम मेरी सुनते तक नहीं मेरी बात मानते तक नहीं हालांकि मेरे मुसल्ले पे खड़े हो गए और इतने लंबे सजदों में एक ही तो जुमला है या रब्बे उम्मती सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हुजूर ऐसे वारिस थे वाह जी वाह वो मुझे सुन रहे हो बोली सुन रहे हो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बारिश है मैं यहाँ पे बड़ी बातें मेरे ज़हन में थी जो मैं सोच के आया था लेकिन बस मैं वो समेटता हूँ क्योंकि मैं आज तक हवाओं से बातें नहीं की दीवानों से बातें नहीं की और अल्लाह करे ये मौका आए भी ना कि बंदा हवाओं या दीवारों से बातें करे क्योंकि ये मुगलबंदी की बातें नहीं होती कि बंदा हवाओं से बातें करे या दीवारों से बातें करे मैंने तो आपसे बातें करनी थी बाहर कई हजरात इम्तिहान की शक्ल में बैठे हुए हैं कि शायद मैं इम्तिहान देने आया हूँ मैं इम्तिहान देने नहीं आया इम्तिहान मैंने काफ़ी सारे दे लिए माशाल्लाह जी माशाल्लाह बातें करने के लिए आया हूँ आपसे हुजूर ऐसे बारिश है वाह जी वाह हुजूर ऐसे बारिश है अच्छा तवज्जो हुजूर ऐसे बारिश है ऐसे बारिश है यहाँ पर दुनिया की वजह से दुनिया की बातों की वजह से हम अपनी नमाजों की परवाह नहीं करते दुनिया की बातों की दुनिया के लोगों की वजह से हमें परवाह नहीं होती नमाजों की हम दीनदार लोगों का भी मजाक उड़ाने से बाज नहीं आते मजहब का भी मजाक उड़ाने से बाज नहीं आते जिनकी वजह से हमारा सब कुछ दीन का सत्यानाश होता है उनके साथ फिरते हैं वो बंदा किसी अफसर के साथ उसकी अच्छी हेलो हाय हो जाए ना जिसकी वजह से मेरी नमाज खराब हुई जिसकी वजह से मेरा दीन खराब हुआ जिसकी वजह से मैं मजहबी लिहाज से बहुत पस्ती में चला गया उस बंदे का किसी अफसर के साथ अच्छा ताल्लुक हो जाए ना तो उसे आप कहें तो वो दफ्तर के अंदर जा रहा है ये मेरा भी काम करा देना वो आपको तो कह देगा करा दूंगा लेकिन अंदर जाते हुए सोचेगा पहले अपना तो नबेड़ लूं पहले अपना तो वो तेरा कहा हुआ काम भी नहीं करेगा चे जाए कि वो अफसर उसे कोई तोहफा दे उसमें आप हिस्सेदार हो सकते हो नहीं कुर्सियों में बैठे हुए सिर्फ लोग यूं क्यों कर कुर्सियों में बैठे हुए सिर्फ यूं कर दे या यूं कर ताकि मुझे पता चले ना मेरी बात उन तक भी पहुंच गई अफसर कोई तोहफा दे उसमें हिस्सेदार हो सकते हैं आप नहीं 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 वो जिसकी वजह से आपने नमाजें खराब की जिसकी वजह से सपोर्ट करने की वजह से आपने अपनी बिरादरी में भी नफरतें डाली जिसकी वजह से आपने अपने कारोबार का भी नुकसान किया जिसकी वजह से समझ जाइए मैं कहाँ बोल रहा हूँ जिसकी वजह से आपने दूसरे को गालियां दी जिनकी वजह से जिनके जलूसों की वजह से जिनकी रैलियों की वजह से जिनके नारों की वजह से आपने दीनदार लोगों का मजाक उड़ाया जिनकी वजह से आपने अपनी नमाजें जाया की उनके सपोर्ट करने के लिए अपने दीन का मजाक उड़ाया वो दफ्तर में चला जाए किसी अफसर के पास उधर तेरा काम ना करे अफसर उसे कोई चीज दे अफसर उसे कोई चीज दे दे उसमें तू हिस्सेदार नहीं हो सकता मेरे आका कहां पहुंचे माशाल्लाह माशाल्लाह मैं जिम्मेदारी से एक जुमला बोलने लगा मेरे आका कहां पहुंचे जहां किसी नूरी नारी अर्जी खाकी समावी की निगाह नहीं पहुंची वहां मेरे आका के कदम पहुंचे सुभान अल्लाह जब रब के हुजूर पहुंचे अल्लाह ने फरमाया मागू वाह जी वाह तोहफा देने लगा हूँ सिर्फ तुझे वाह वाह क्या बात है अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह तोहफा देने लगा माशाल्लाह जी माशाल्लाह माशाल्लाह तोहफा देने लगा हूँ सिर्फ तुझे सुभान अल्लाह सिर्फ तुझे अल्लाह सिर्फ मुझे अर्शों पे पहुंचे हैं मेरे आका अल्लाह फरमाते हैं महबूब तोहफा देने लगा हूँ सिर्फ तुझे अल्लाह सिर्फ मुझे फरमाया हाँ सिर्फ तुझे अच्छा अल्लाह दीजिए अल्लाह फरमाते हैं महबूब अस्सलाम वालेकुम वाह सुभान अल्लाह
محبوب سلام دی صرف تیرے لیے، رحمت صرف تیرے لیے، برکت کا صرف تیرے لیے، السلام علیکم کا، السلام علیکم ایو نبی، محبوب سلام دی صرف تیرے لیے، رحمت صرف تیرے لیے، برکت کا صرف تیرے لیے۔ حضور خوش نہیں ہوئے؟ کیا قاضی صاحب کمال کر دیا۔ اب اللہ جو سلام دے تو جواب وعلیکم سلام نہیں ہوتا، وہ تو خود سلام ہے۔ ماشاءاللہ جواب بنتا تھا السلام علیہ، ہاں اللہ تیرا سلام مجھ پر ہو، بمانا آمین السلام علیہ۔ لیکن حضور کا جواب سنیے، حضور کا جواب سنیے، رب نے فرمایا نا السلام علیکا ایوہ النبی، حضور نے یہ نہیں فرمایا السلام علیہ، حضور فرماتے ہیں اللہ صرف مجھ پر نہیں، ہاں محبوب کیا چاہتے ہو؟ فرمایا السلام علینا، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اللہ تیرا سلام ہم سب پر ہو۔ میں نے اپنے تخیل میں سوال کیا، یا رسول اللہ آپ نے اپنے ساتھ نیک لوگوں کو ملایا ہوگا، ابو بکر عمر عثمان علی کو ملایا ہوگا، تلا سعد سعید عبد الرحمان ابو ہریرہ بلال حمزہ کو ملایا ہوگا، خدیجہ عائشہ حفصہ میمونہ ماریہ صفیہ سودا جبیریہ حبیبہ کو ملایا ہوگا، زینب ام کلثوم رقیہ انہیں ملایا ہوگا، حسن حسین کو ملایا ہوگا۔ آقا فرماتے ہیں نہیں، ان کا تذکرہ تو میں نے علیحدہ کر دیا، والا عباد اللہ الصالحین السلام علینا میں میں نے اپنے ساتھ اپنی گناہگار امت کو ملا۔ نعرہ تکبیر، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، حضور ایسے وارث، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میں زیادہ لمبی بات بھی نہیں لے کے بڑھنا چاہتا، اور مجھے حضرات ہیں رکاوٹ کا بھی احساس ہے، کافی دیر سے یہاں جمع ہیں، تھک چکے ہوں گے۔ نہیں جی نہیں، نہیں جی نہیں، ہم نہیں تھکا، چلیں جی، چلیں جی، بالکل چلیں جناب، چلیں۔ میں تھوڑا سا اور سنا سکتا ہوں؟ الحمدللہ، ماشاءاللہ، اتنا مرضی جی، ماشاءاللہ، واہ جی، پھول بھی تھک گیا۔ میں ایک بڑا قیمتی نقطہ سنانا چاہتا تھا، لیکن دیکھ رہا ہوں کہ سنا دے جی، سنا دے جی، کرسیاں لے بول، آئندہ کسی حساب نال کرسی پہلے آ کے مزہ لے۔ ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، واہ جی، سبحان صاحبان توجہ ہے، الحمد للہ، فریش بیٹھے ہو تو میں ایک نقطہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ جی جی، یہ جو کھڑے ہیں نا میرے چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے بچے، وہ کیا کر رہے ہیں؟ آپس میں اب بات نہیں کرو گے، آپ صرف آدھا گھنٹہ مجھے برداشت، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، واہ جی واہ، ماشاء اللہ، کیا کاری آصف صاحب بھی آ گیا، ماشاء اللہ، میری بات اختتام پہ ہے، وہ بھی تشریف لے، سبحان اللہ، کیا یاد رکھا کس سخی سے پارا پڑا تھا، اور میں بھی کیا یاد یہ دیکھیں، جمال ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ریکارڈنگ کافی ہو رہی ہے، میرے ساتھ بولیے، ماشاءاللہ، سب باتیں کی، میں باتیں کرنے آیا، میں پریس کانفرنس کرنے تھوڑی آیا ہوں، گھر بندہ موبائل کھول لے، کیا خیال، وہ ایک دو ریکارڈنگ ہو رہی ہے کافی ہے، اور نیٹ پہ آپ کو ریکارڈنگ مل جائیں گی، فوٹو بھی مل جائیں گے، مجھ سے بات کیجیے، میں آپ سے سبحان اللہ، جیسے میں نے ابتدا میں آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ محنت یوں ہی تو نہیں ہوگی، کس لیے پتلی کب سے یہ لگے ہوں گے، اور کب سے یہ پلاننگ ہوگی، آپ بھی تشریف لائے، میں آپ کو ملنے کے لیے 400 کلومیٹر میں نے سفر کیا، ماشاءاللہ، آپ کا دیدار کرنے، الحمدللہ، وہ میں نے سویا منہ کا تو دیدار کر،
सिते भेने जी मुझसे बातें कर रहे तो फिर मजा आता है क्या जी बेशक जी बेशक डाला पी के सिते भेने जी तीन नुक्ता रस करना चाहता डाला पी के सिते भेने वो एंड वालों की भी तो वजह है आखिर वालों की माशाल्लाह क्या बात ओए बैठो नीचे बैठो हम जा रहे हैं जी जी मुझे लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि एक बंदा सबके हिस्से का बोले मैं चाहता हूँ अपने अपने हिस्से का बोला अल्हम्दुलिल्लाह अब साहिबान तवज्जो जमाले मुअल्ला वाह सुभान अल्लाह ये सुभान कमाले ताला निगाहों की जन्नत नबुव्वत का ताला वाह सुभान अल्लाह नारे तकबीर जमाले मुअल्ला कमाले ताला निगाहों की जन्नत नबुव्वत का ताला अब कयामत आएगी कोई नबी सिर्फ कयामत आएगी कोई नबी नहीं आएगा इस पर एक जुमला मुझसे तवज्जो से सुन लीजिए क्या याद रखोगे एक है कि खत्मे नबुव्वत पर मैं दलील सुभान अल्लाह कोई आलिम दलील दे कोई खतीब दलील दे कोई वाइस कोई प्रोफेसर कोई लेक्चरर कोई मुकर्रर कोई वाइस कोई मुबल्लिग दलील दे और एक है कि खत्मे नबुव्वत पर रब दलील दे सुभान अल्लाह वाह जी वाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह जजाक अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मैं जब ये असल में जो आपके चेहरे हैं ना ये आईना है इनमें कुछ दिखता है और जब उधर तवज्जो होती है ना फिर मुझे समझ आ जाता है पीछे कुछ हो रहा है इसलिए मैं फिर उधर देखने लग जाता हूँ एक एक ही खत्मे नबूवत पर मैं दलील दूं और वहां पे अभी ऐलान भी हो रहा था मेरे ख्याल में खत्मे नबूवत कॉन्फ्रेंस आ रही है हां जी आ रही है जी आ रही है 19 तारीख को आपने पहले भी बड़े बयान सुने और आप इंशाल्लाह बयान सुनेंगे और वो सुनिएगा इंशाल्लाह ईमान ताजा होगा आप प्लीज मेरे पास बैठिए प्यारे एक एक के कोई वाइज दलील दे कोई खतीब दलील दे कोई मुकर्रर दलील दे और एक है कि खत्मे नबूवत पर रब दलील रब के दलील देने का जरा अस्लूब देखिए अंदाज देखिए अल्लाह किस अंदाज से दलील देते हैं बड़ी तवज्जो उसके लिए थोड़े से जहन मेरी जानिब रखना होगा इंशाल्लाह या अल्लाह साहिबान तवज्जो अल्लाह फरमाते हैं मा कान मुहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम माशाल्लाह मेरा महबूब तुम में से किसी बालिग मर्द का अब्बा नहीं फिर से जुमला दर सुन लीजिए लुत्फ आएगा आपको हर जुमले पर मेरा महबूब तुम में से किसी बालिग मर्द का अब्बा नहीं अल्लाह कुरान में फरमा रहे मेरा महबूब तुम में से किसी बालिग मर्द का अब्बा नहीं अल्लाह दलील खत्मे नबूवत पर देनी है और आप फरमा रहे हैं कि मेरा महबूब तुम में से किसी बालिग का अब्बा नहीं बालिग मर्द का अब्बा नहीं अल्लाह अगर औलाद का ना होना ही दलील बनाना था तो महबूब की औलाद ही ना होती तवज्जो जिन तक जुमला पहुंचे वो ना हल्का सा यूं करना अच्छा वो वाले यूं करना जिधर मैं देख रहा हुआ क्योंकि इधर वालों ने यूं कर दिया तो मुझे पता नहीं लगेगा ना कि इन्हें कैसे समझ आएगा फिर जब मैं इधर करूंगा वो फिर इधर वाले यूं करेंगे मेरा महबूब तुम में से किसी बालिग मर्द का अब्बा नहीं अल्लाह अगर औलाद का न होना दलील बनाना था तो औलाद ही ना होती अल्लाह फरमाते हैं औलाद का न होना इसे तो मैंने अपने तारुफ के लिए रखा है लम यलिद वलम यूलद मैं किसी में से नहीं कोई मुझसे नहीं महबूब की विलादत मशहूर कराई ताकि पता चले ये किसी में से है महबूब की औलाद मशहूर कराई ताकि पता चले कोई इस में से भी मीलाद मशहूर कराया ताकि पता चले मेरा महबूब किसी में से है हसन हुसैन को मशहूर कराया ताकि पता चले कोई इस में से भी है अपना तारुफ कराया
پیسے نہیں، کوئی مجھ سے نہیں۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ۔ اب تھوڑی سی اور توجہ، تھوڑی سی اور توجہ۔ اچھا اللہ بالغ کیوں نہ ہونے دیے حضرت قاسم کو، حضرت ابراہیم کو؟ بیٹے تو دیے اللہ نے، بالغ کیوں نہ ہونے دیے؟ اس لیے کہ یہ خدشہ تھا کہ لوگ انہیں نبی کہیں گے، کیونکہ پہلے نبی ایسے گزرے جن کے بیٹے بھی نبی۔ ماشاءاللہ۔ پھر کہہ رہا ہوں توجہ، یہ جملہ نہ سمجھے اگلے جملے پہ، جنہوں نے سبحان اللہ کہنی ہے آپ نے صرف انہیں دیکھنا۔ اگر توجہ نہ ہوئی تو اگلے جملے پہ، جنہوں نے سبحان اللہ کہنی ہے نا آپ نے دیکھنا ہے انہیں کیا ہوا ہے، انہیں کہیں نیچے سے زمین سے 500 کا نوٹ تو نہیں مل گیا۔ سبحان اللہ۔ یہ خدشہ تھا کہ لوگ انہیں نبی کہیں گے، کیونکہ پہلے ایسے نبی گزرے جن کے بیٹے بھی نبی۔ حضرت آدم خود نبی، بیٹا شیش نبی۔ حضرت ابراہیم خود نبی، بیٹا اسحاق نبی۔ حضرت اسحاق خود نبی، بیٹا یعقوب نبی۔ حضرت یعقوب خود نبی، بیٹا یوسف نبی۔ حضرت سلیمان، حضرت داؤد باپ بیٹا نبی۔ ہزاروں انبیاء سے گزرے جو خود نبی، ان کے بیٹے نبی، ان کے پوتے نبی۔ تو خدشہ تھا کہ حضور کا بیٹا بڑا ہو جاتا تو لوگوں نے کہنا تھا یہ تو رب کے حبیب کا بیٹا ہے، یہ تو رب کے محبوب کا بیٹا ہے، تو لہٰذا یہ بھی نہیں، یہ بھی نبی۔ اب توجہ، اب میں بڑا نازک سا جملہ بولنے لگا ہوں۔ اللہ اگر آپ کے بیٹے قاسم اور ابراہیم بڑے ہو جاتے، آپ کی طرف سے یہ قرآن میں اعلان ہو جاتا کہ محبوب کے بیٹے تو ہیں لیکن نبی نہیں، ہم نے تو بات مان لینی تھی۔ بے شک بے شک بے شک۔ سبحان اللہ۔ اگر بیٹے بڑے ہو جاتے، حضرت قاسم بڑے ہو جاتے، حضرت ابراہیم بڑے ہو جاتے، ہم نے تو بات مان لینی تھی۔ جب آپ نے فرمانا تھا کہ محبوب کے بیٹے ہیں لیکن نبی، ہم نے ماننی تھی بات یا نہیں ماننی تھی؟ ماننی تھی۔ اللہ قرآن میں فرما دیتے محبوب کے بیٹے ہیں لیکن نبی نہیں، ماننی تھی، ماننی تھی نا۔ اچھا اسے یوں سمجھیے، میں نے پہلے نہیں کہا کہ اسٹیج والے توجہ کریں، لیکن اب میں انہیں مجبوراً کہہ رہا ہوں، مجبوراً کہہ رہا ہوں، ورنہ یہ گستاخی میں کبھی نہ کرتا۔ یوں سمجھیے، ایک عالم ادھر کھڑا، مجھے یقین جانے کہنا نہیں پڑے گا، آپ خود بولیں گے اگر آپ سمجھ رہے ہو۔ ایک عالم ادھر کھڑا، اس عالم کے ساتھ بھی بیٹا کھڑا ہو، اس عالم کے ساتھ بھی بیٹا کھڑا ہو، اس عالم کا بیٹا بھی عالم، اس عالم کا بیٹا تو ہے عالم نہیں، فضیلت کس کی ہوتی؟ عالم بیٹے بھی عالم۔ ایک خطیب ادھر کھڑا ہو، اس خطیب کے ساتھ بھی بیٹا کھڑا ہو، اس خطیب کے ساتھ بھی بیٹا کھڑا ہو، اس خطیب کا بیٹا بھی خطیب، اس خطیب کا بیٹا تو ہے خطیب نہیں، فضیلت کس کی ہوتی؟ خطیب والے کی۔ حضور کا جو بیٹا ہوتا تو دو ہی صورتیں تھیں، یا نبی ہوتا یا نہ ہوتا، یا نبی ہوتا یا نہیں ہوتا، یا نہ ہوتا۔ اللہ فرماتے ہیں اگر محبوب کا بیٹا نبی ہوتا تو ختم نبوت پہ حرف آتا، اور اگر نبی نہ ہوتا تو کل حشر کے میدان میں جب نبی آتے ان کے ساتھ بیٹے ہوتے، میرا محبوب آتا ان کے ساتھ بھی بیٹا ہوتا، نبیوں کے بیٹے بھی نبی ہوتے، محبوب کا بیٹا تو ہوتا نبی نہ ہوتا تو فضیلت پہ حرف آتا۔ کیا میرے محبوب کی ختم نبوت پہ حرف آئے یا محبوب کی فضیلت پہ؟ سبحان اللہ۔ بڑی اوکھی بات تھی، میں نے کوشش تو کی کہ میں کروں، ماشاءاللہ جی جزاک اللہ، میں نے کوشش کی کہ میں آپ کے ساتھ کو باتیں کریں، کرو جی کرا کر، اللہ کی اب میں کچھ کامیاب ہو ہی گیا زبردست۔ ایک عالم ادھر کھڑا ہو، ایک پیر ادھر کھڑا ہو، دونوں کے ساتھ ان کے بیٹے ہو، ایک کا بیٹا بھی پیر ہو، ایک کا بیٹا تو ہو پیر نہ ہو، فضیلت کس کی کہو گے؟ دین والے پیر کی۔ اللہ فرماتے ہیں محبوب کا بیٹا جو بڑا ہو کہ نبی بنتا تو ختم نبوت پہ حرف آتا،
और नबी ना होता तो हशर के मैदान में जब नबी आते उनके बेटे भी नबी होते। मेरा महबूब आता बेटा तो होता, नबी ना होता तो फजीलत प्यार आता, मैं कैसे बर्दाश्त। इसलिए फरमाया माकाना मोहम्मद आपकी अगर तवज्जो नहीं तो एक जुमला और लाजमी दे के जाऊंगा, जबरदस्ती लेके जाऊंगा, जबरदस्ती का सुना के जाऊंगा। लेकिन अल्लाह का रसूल है। अब लेकिन ग्रामर के लिहाज से यहाँ पे लगता ही नहीं है। लेकिन के लगने का कोई महल होता है ना, लेकिन कमाना मगर, मगर कमाना पंजाबी में क्या करोगे? पंजाबी में लेकिन को क्या कहोगे? पंजाबी में सूची गल कर रहे हो वो तो ठीक कहोगे, लेकिन पर बंदा देखिए अब पर यहाँ पे लग सकता है। बंदा किसी को कहे तेरा यह कम नहीं हो सकता, पर तू परेशान नहीं होना, इसका मतलब एक और हल है। तेरा ऐ काम नहीं हो सकता, ऐ नहीं होने लगा, पर देखते हैं अल्लाह फरमाते हैं मा काना मोहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम, मेरा महबूब तुम में से किसी बालिग मर्द का अब्बा नहीं, वलाकिन रसूलल्लाह लेकिन अल्लाह का रसूल है, लेकिन अल्लाह का रसूल है। उर्दू ग्रामर में भी आओ तो लेकिन यहाँ पर नहीं लगता, अल्लाह क्यों फरमा रहे हैं लेकिन अल्लाह का रसूल है। अब काजी से एक जुमला समझ लीजिए, समझ लीजिए तवज्जो। औरत के सीने में ममता होती है माशाल्लाह, लेकिन हर औरत के सीने में नहीं, उसके सीने में जो माँ हो उसके सीने में माँ। किसी ऐसी औरत के साथ कोई हादसा हो जाए ना औलाद के हवाले से, किसी औरत के साथ औलाद के हवाले से हादसा हो जाए और कोई और ऐसी औरत जिसकी औलाद ना हो वो आके उसे तसल्ली दे, छाड़ रहन दे की टेंशन ले रही है, छठ परे दफा कर, तो ओनू कहती तनु की मेरी औलाद से नहीं। औरत के सीने में ममता होती है लेकिन हर औरत के सीने में नहीं, जो माँ। मर्द के सीने में शफकत होती है लेकिन हर मर्द के सीने में नहीं, जो बाप। जो बाप फिर औलाद नाबालिग है ना तो शफकत का मयार और है, लेकिन जब औलाद बालिग हो जाए तो फिर शफकत नुक्ते उरूज पे पहुंचती है उसे अपने पांव में खड़ा करने के लिए। अल्लाह हाय हाय, किसी के पास तराजू तो मेरा जुमला तोल ले। अल्लाह फरमाते मेरा महबूब तुम में से किसी बालिग मर्द का अब्बा नहीं, लेकिन अब किसी के दिमाग में ये बात ना जाए कि महबूब के सीने में शफकत ही नहीं, फरमाया नहीं वलाकिन रसूल अल्लाह, वलाकिन रसूल अल्लाह लेकिन अल्लाह का रसूल है। इसलिए कि सारी कायनात के बाप इकट्ठे कर लो, उनकी शफकत इकट्ठी कर लो रसूलुल्लाह के दिल में, जो अपने एक उम्मती के लिए शफकत है उसका मुकाबला नहीं। तो फिर मोहब्बत में मुझे कहने दे, जान जाने वफा है मेरा मुस्तफा, रूह अर्शो समा है मेरा मुस्तफा, आदमियत आदम मेरा मुस्तफा, कामलियत आदम मेरा मुस्तफा, अफजलियत आदम मेरा मुस्तफा, शम्मे-गारे हिरा है मेरा मुस्तफा। वाज़े लिखा हुआ है ये कुरान में, ना तखय्युल तसव्वुर न दीवान में, आदमो नू इब्राहीम व इमरान से, इन्नल्लाह अस्तफा है मेरा मुस्तफा, नूर पैगाम वहदत मेरा मुस्तफा, रूह तकवीन खिलकत मेरा मुस्तफा, शीश की अजमतें सारी अपनी जगह, आके देखो हिकायत मेरा मुस्तफा, नू की तबलीग में जिनका आया जिक्र, हूं तो साले की चाहत मेरा मुस्तफा, राज राजों में थे वो खजर के अगर, हर अमल की वजाहत मेरा मुस्तफा, इब्ने याकूब भी थे वो यूसुफ हसी, खुद दुआ की सबाहत मेरा मुस्तफा, छीन सकता नहीं कोई सिद्दीक से दे गया है इमामत मेरा। जीवे काजी, जीवे मेरा काजी, नारे तकबीर, शाने सिद्दीक अकबर, शाने सिद्दीक अकबर, शाने सिद्दीक अकबर, नारे
तकबीर माशाल्लाह सर मजा आ रहा है एक घंटा पीछे ही तुम्हारी घड़ी अगर आपकी तवज्जो रहे तो देखिए मैं इसी मिसाल को किनारे पे लगा रहा हूँ, इसी मिसाल को कहीं और दाएं बाएं नहीं जाना चाहता। मैंने बाप बेटे की मिसाल दी थी, याद हो अगर आप तो पिछली तारीख जब मैं आया था ना, जब 14 को मैं आया था ना, 14 को अब 15 है, 12 है जी, 13 है, 13 जब 12 को मैं आया था ना, 12 को आपके यहाँ, तो मैंने एक मिसाल दी थी, याद है? बाप बेटे अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले दिन जब मैं नहीं आया था, बेशक बिल्कुल, तो मैंने मैंने एक मिसाल दी थी, तवज्जो बाप बेटे की, साहिबान तवज्जो रखनी, माशाल्लाह, बेटा बैठ बैठ। मैंने रस किया कि ये अब्बा वारिस है जी जी बिल्कुल जी, आपने कहा था चंद साल और चंद साल अगले और हुजूर कयामत तक के बारिश। माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कारी आसिफ साहब, कारी आसिफ साहब, ये अब्बा जो वारिस है, ये चंद साल अगले वारिस है, अशर में उसने बेटे को तकना भी नहीं। और हुजूर ऐसे वारिस है, प्यारे आका फरमाते हैं मैं हौज़े कौसर पे खड़ा हूँ, मैं जाम पिला रहा हूँ, अचानक से मेरे पास जिब्रील दौड़ते हुए आएंगे और आके कहेंगे या रसूलल्लाह आप यहाँ खड़े हैं, आपके उम्मती पुल सिरात पे परेशान खड़े हैं। हुजूर फरमाते हैं मैं होश को छोड़ दूंगा, मैं भाग के जाऊंगा पुल सिरात की, मैं तोड़ के जाऊंगा, मैं पुल सिरात पे खड़ा हो जाऊंगा। फिर जिब्रील अमीन आएंगे, मुहद्दिसीन ने लिखा है, फिर जिब्रील अमीन आएंगे और आके कहेंगे या रसूलल्लाह आप यहाँ खड़े हैं, आपकी उम्मत मीजान पे परेशान है, जहाँ आमाल तोले जा रहे हैं। हुजूर फरमाते हैं मैं तोड़ के वहां चला जाऊंगा, और फिर प्यारे आका फरमाते हैं इन तीन जगहों पे मैं तोड़ता रहूंगा, पुल से होश, होश से मीजान, मीजान से पुल, पुल से होश, मैं तोड़ता रहूंगा और मैं उस वक्त तक तोड़ता रहूंगा जब तक मेरा एक उम्मती भी बाहर रह जाए। हुजूर ऐसे बारिश। अब बड़ी बड़ी तवज्जो, मैं गुफ्तगू को समेटने लगा हूं, बड़ी तवज्जो। ये जो बाप बेटे की मैंने मिसाल दी, अब बेटा बाप को कह सकता है, बल्कि कह देता है, अब्बा सिर्फ तेरी बात ही सुनू, अब्बा सिर्फ तेरे पास ही बैठू, कहीं ना जाया करू, किसी और के पास ना जाऊं, मेरी मिसाल अगर फिट आ रही हो तो मेरे साथ चलिएगा थोड़ी देर, इंशाल्लाह इंशाल्लाह चलो इंशाल्लाह। कह देता है बेटा सिर्फ मैं तेरे पास ही बैठूं अब्बा, कहीं ना जाऊं, किसी की ना सुनूं। तो अब्बा कहता है बेटा औरों की भी सुन, लेकिन उनकी जिनके बारे में मैं बताऊं। वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये बाल मैंने धूप में बैठ के सफेद नहीं किए, तुझे अपने अच्छे बुरे की तमीज नहीं है, तुझे नहीं पता सच्चा कौन है झूठा कौन है, तुझे नहीं पता तेरे हक में अच्छा कौन है तेरे हक में बुरा कौन है, तुझे नहीं पता लिबासे खिजर में रहजन कौन है रहबर कौन है, तुझे नहीं पता किसने कौन सा लिबादा ऑर्डर रखा है अंदर क्या है, मैं तुझे बताऊंगा। तू इसे चचा कह सकता है, तू इससे मशवरा ले सकता है, तू उसकी बात मान सकता है, जिसके बारे में मैं बताऊं उसकी सुनना उसकी मानना। या रसूल अल्लाह आप उम्मत के वारिस हैं, हाय हाय आप तवज्जो, आप उम्मत के वारिस हैं। सुन्नी हुआ, सुन्नी अगर हुआ, सुन्नी हुआ तो मेरे जुमले पे चुप नहीं रह सकेगा, और सुन्नी भी वो हुआ जो ऊपर से भी सुन्नी हुआ अंदर से भी सुन्नी हुआ, वो इस जुमले पे चुप नहीं रहेगा। या रसूल अल्लाह आप उम्मत के वारिस हैं, मैं सिर्फ आपकी बात मानू, आपके अलावा किसी की ना मानू, सिर्फ आपकी बात मानू। आका फरमाते मेरे अलावा भी बात मान। या रसूलल्लाह किन की? फरमाया जिनके बारे में मैं बताऊं। या रसूलल्लाह बताइए ना आपके अलावा किसकी मानू। आका फरमाते अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन।
मेरी भी मान अबू बकर की मान, मेरी भी मान उमर की मान, माशाल्लाह जी माशाल्लाह जज़ाक मेरी भी मान उमर की भी मान। उमर की राय तो मैंने मानी है آل سنت والجماعت کہتے ہیں اسے جو حضور والا ہے اور صحابہ والا ہے، مجھے مزہ نہیں آیا آپ کی زبان میں، کہتے ہی آل سنت والجماعت اسے جو حضور فرماتے ہیں میں اوس پہ انتظار کروں گا، میں پل پہ انتظار کروں گا، میں میزان پہ کھڑا رہوں گا، لیکن یاد رکھنا ان کے لیے کھڑا رہوں گا مان والے واسابی جو میرے اور صحابہ والے ہوں۔ یہ کہ بڑی معتبر ہے جماعت صحابہ، ذرا پڑھ کے دیکھو حیات صحابہ، گویا کہ ہے باغ ارم میں اترنا، موضوع سخن ہے بات صحابہ، ملا ہے جو نعرے بے برم کو کلام خدا برات صحابہ۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ فرنٹ والی کرسیاں لے جڑے ساؤنڈ دے ڈبے پیچھے چھپے ہیں، سبحان اللہ، یہ نہیں پتہ بھی میرے تو پہلے کتنا کو بول رہے ہو، سبحان اللہ الحمدللہ، میں بات سمیٹ لگا ہوں، سبحان اللہ سمیٹ لگا۔ جب ہوتی ہے نا صحابہ کی بات، حضرت گھنٹہ تو ویسے ہو گیا منو جان، نہیں جی نہیں نہیں جی رات دے ساڈے کول سر جی 10 منٹ ہوئے نے اجے عمل آمین اللہم آمین، ایک مصری کاریاں دا اثر تو وہ جو ہے میرے علی الحمدللہ ماشاءاللہ انشاءاللہ سمیٹنے لگوں بات۔ جب بات ہوتی ہے نا صحابہ کی جاتی ہے تو کہتا ہے دیکھے یہ صحابہ لے لیں، اسی صرف صحابہ لے نہیں اہل بیت نہیں